ईद। मेरे भाई यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। इसने शर्ट नहीं पहनी हुई। और आज के हमारे जो कपड़े हैं ईद के, वो मैं आपको दिखाता हूँ जो कि हमने लिए थे। तो ये देख सकते हैं, ये मेरी और ये इसके और ये अवेश के और ये फराज के और मेरे मैचिंग ये रेड और रेड, ये ब्लू पेंट, तो ये ब्लू पेंट। तो रेडी शेडी होते हैं तो आपसे मिलूँगा। यार ये है हमारे अब्बू के कपड़े। सो भाई फ़िलहाल मैं रेडी हो चुका हूँ, तो मैं आपको अपनी फुल लुक दिखाता हूँ। सबसे पहले मेरे पास यहाँ पे ये वॉच है और इसके यार जो टाइम थोड़ा बहुत ख़राब है। और ये रेड शर्ट और ये वाली पैंट और ये जो है सैंडल ग्रे कलर के, जो कि हम लोग लेके आए थे उस दिन। तो बस यही है। और बाकी ये भी फराज भी तैयार हो चुका है, ये देख सकते हैं। बाकी ये तैयार हो रहा है। इसमें मेरा रुमाल पड़ा हुआ है, ये पॉकेट है इतनी बड़ी इसमें। तो फिलहाल भाई हम लोग जाएंगे ईदगाह ईद नमाज पढ़ने। तो ईद नमाज पढ़ने जाएंगे। तो सारे लोग चले गए, हमारे कज़न वगैरह अभी लास्ट ईद पे हमारे साथ थे, तो हम सब साथ में गए थे। लेकिन मेरे इस भाई की वजह से यार इतनी लेट हो गई। और सामने वाली मस्जिद में भाई नमाज शुरू भी हो गई है। तो चलते हैं भाई हम लोग ईदगाह, तो वहाँ पे हम लोग पढ़ेंगे नमाज के। हम लोग ईदगाह तो चलते हैं अंदर। ईदगाह के अंदर हम लोग आ गए हैं। मेरे साथ यहाँ पे मेरे भाई है और शुएब भी। तो भाई ये शुएब की लुक आप देख सकते हैं, और ये अली रज़ा की, और ये शुएब, ये इसकी, और फराज, ये फराज, ये अवैस, और ये अरमान भी वो सैद। और मैं तो कौन हमने ले लिए हैं, तो चलते हैं घर। यार अभी आरिफ की फ़ोन का याद आ गया, तो उसकी फ़ोन से व्लॉग बना रहा हूँ। तो इतनी वीवीआईपी क्वालिटी आ रही है, तो बस क्या ही बताऊँ। तो चलते हैं भाईजान घर, और सामने ज़ोएब वाले खड़े हुए हैं। ईद मुबारक। तो यार ये ज़ोएब वालों से तो सुबह से ही हमने मिल लिया था। और यहाँ पे शोएब बैठा हुआ है। किसने मारा है क्या? नहीं भाई, कट कर देना, मैंने मारा है इसको। ये वाला है कौन, तो हम लोग खाते हैं। तो मैं आपसे मिलता हूँ, ओके। सुबह फिर से जो है मैं रेडी हो चुका हूँ, क्योंकि शाम हो गई है, तो बाहर जा रहे हैं। तो खाना खा के मैं तो सो गया था, लेट गया था। तो फिलहाल जो है भाई देखते हैं अगर बाहर कुछ होता है तो। और आज के व्लॉग का मेन टॉपिक तो मैं कहना भूल ही गया। तो आज के व्लॉग का टाइटल है कि ईद के दिन ही मेरे कज़न की मेहंदी। वाह वाह, क्या बात है।
तो आज भाई मेरे एक कज़न है डॉक्टर आतिफ, उनकी जो है आज मेहंदी है। तो आज रात को जो है हम उनके घर जाएंगे। और अगर उसको आप नहीं जानते तो वो आरिफ का बड़ा भाई है, यानी कि मेरा कज़न। तो फिलहाल भाई चलते हैं बाहर चीज़ वगैरह लेने। और आरिफ को तो मैं उसके घर ही छुड़ाया था। तो फिलहाल आरिफ नहीं है और 7 बजने वाले हैं। तो बस 8 या 9 बजे हम लोग वहाँ पे जाएंगे। तो व्लॉग से जुड़े रहें और लाइक और सब्सक्राइब कर दें। और फिलहाल चलते हैं हम लोग बाहर। सो भाई फ़िलहाल मैं बाहर आ चुका हूँ और ये सारे मेरे दोस्त भाई यहाँ पे खड़े हुए हैं। तो फिलहाल भाई हम लोग जा रहे हैं चीज़ लेने। तो भाई चलो भाई, मैं भी कौन चल रहा है? तुम चल मैं रहे चल रहा हो? हूँ। चलो भाई। तो भाई चलते हैं बाहर बाहर बोल रहा हूँ शॉप पे चीज़ लेने। और रमज़ान नहीं है तो शॉप का भी व्लॉग हम लोग बना लेंगे भाई। तो भाई रमज़ान चला गया, चला गया। तुमने इंशाल्लाह। कितने